देश हमारा, ये भक्तों देश हमारा, और जो भारत कहलाए, और तीन रंग से रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए लहराए लहराए, ये भक्तों देश हमारा। क्या कह दिया है कि गंगा यमुना पावन धरती, हरी भरी है फसलें, गंगा यमुना पावन धरती, हरी भरी है फसलें, और गंगा यमुना पावन धरती, हरी भरी है फसलें, और जब किसान का बहे पसीना, हीरे मोती उगले, हीरे मोती उगले, अरे हरियाली और देखी बसंती, हरियाली और देखी बसंती, और मंद मंद मुस्काए, और तीन रंग से रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए लहराए लहराए। और क्या लिख दिया कवि ने कि राम कृष्ण की है ये भूमि, और रामायण और गीता, राम कृष्ण की है ये भूमि, और रामायण और गीता, और यहाँ पे जन्मी है देखो राधा सावित्री सीता, यहाँ पे जन्मी है देखो राधा सावित्री सीता। अरे गंगा जमुना का पवित्र जल, गंगा जमुना का पवित्र जल, और कल कल बहता जाए, और तीन रंग में रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए लहराए लहराए, ये भक्तों देश हमारा, ये भक्तों देश हमारा, और जो भारत कहलाए, और तीन रंग में रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए लहराए लहराए। और क्या लिख दिया कवि ने, राजगुरु सुखदेव भगत सिंह हुए देश दीवाने, राजगुरु सुखदेव भगत सिंह हुए देश दीवाने, हंस हंस करके प्राण गमा दिए सारी दुनिया जाने, हंस हंस करके प्राण गमा दिए सारी दुनिया जाने। आजादी की लड़ी लड़ाई, न पीछे कदम हटाए, और तीन रंग से रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए, ये भक्तों देश हमारा, ये भक्तों देश हमारा, और जो भारत कहलाए, और तीन रंग से रंगा तिरंगा, लहर लहर लहराए लहराए लहराए। ऐसा देश है मेरा। हमारे किसानों को अपने तिरंगे से प्यार है, अपनी जमीन से प्यार है। ये जो कह रहे हैं बिल्कुल गलत कह रहे हैं। न हम माओवादी हैं, न आतंकवादी हैं, न खालिस्तान से फंडिंग है, न कोई चीन से कोई मतलब है। हम किसान हैं। हम धरती का सीना चीर के संसार के लिए रोटी निकालते हैं। तो हम वो हैं। हमें इस तरह की जो है उनसे न नवाजा जाए, मतलब इन तरह के जो है पॉइंटों से ना नवाजा जाए। मैं ये कहना चाहता हूँ। एक बात